केंद्र सरकार ने दिल्ली हाईकोर्ट में कहा है कि पाकिस्तान में गलती से ब्रह्मोस मिसाइल गिरने से सरकार को 24 करोड़ का नुकसान हुआ है। इसके साथ ही सरकार ने वायुसेना के अधिकारियों को बर्खास्त करने के फैसले को भी सही ठहराया है। सरकार ने कहा है कि सेना के अधिकारियों की गलती की वजह से न केवल आर्थिक नुकसान हुआ है बल्कि दो देशों के रिश्ते पर भी असर पड़ा है। इस गलती से युद्ध के हालात भी बन सकते थे। पिछले साल मार्च के महीने में पाकिस्तान की धरती पर ब्रह्मोस मिसाइल दागे जाने के बाद सरकार ने विंग कमांडर अभिनव शर्मा की गलती को मानते हुए उसे सेवा से यानी जब से बर्खास्त कर दिया गया था, जिसके बाद अभिनव शर्मा ने अपनी बर्खास्त के खिलाफ कोर्ट पहुंचे। मंगलवार को सरकार ने एफिडेविट डालकर नुकसान का आकलन किया है और बर्खास्त का कारण भी बताया है। इस सवाल के जवाब में रक्षा विशेषज्ञ JKS परिहर कहते हैं कि ठीक बता पाना मुश्किल है कि ये कितने करोड़ का नुकसान था। सरकारी आंकड़े के मुताबिक 400 मिसाइल के लिए 8000 करोड़ का खर्च हुआ है। उसके बाद ट्रेनिंग और दूसरे खर्च अलग होते हैं। उस हिसाब से देखा जाए तो एक मिसाइल पर 15 से 30 करोड़ के बीच खर्च बढ़ता है, लेकिन निर्भर ये करता है कि ट्रेनिंग किस प्रकार की दी गई थी, उस पर कितना खर्च आया है। वहीं रक्षा विशेषज्ञ संजय सुई भी कहते हैं सरकार ने जो 24 करोड़ का खर्च बताया है वो सही भी हो सकता है, लेकिन उससे भी ज़्यादा नुकसान दो देशों के संबंध का है, क्योंकि हम जानते हैं कि पाकिस्तान से हमारे संबंध ठीक नहीं है। ऐसे में जो घटना हुई है वो छोटी सी चिंगारी भी भयंकर आग का रूप ले सकती थी। सबसे बड़ा तो सवाल ये उठता है कि ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर कैसे हुई, क्योंकि उसका ऑपरेशन आसान नहीं है। ब्रह्मोस के फायर करने के कई लेवल होते हैं। इसके बावजूद इसमें किसी ने इतनी बड़ी लापरवाही की है तो उसे कड़ी सजा जरूर मिलनी चाहिए। इससे दुनिया में भारत की छवि पर भी असर पड़ता है। रक्षा विशेषज्ञ JKS परिहार के मुताबिक पूरा मामला सुरक्षा और अनुसंधान के लिहाज से ज़्यादा गंभीर है। जिस तरह की घटना हुई है वो बहुत ही संवेदनशील थी। इससे दुनिया में गलत संदेश जाता है कि भारत ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया। कूटनीतिक रिश्तों पर भी इसका असर पड़ता है। JKS परिहार के मुताबिक ये मामला केवल लागत या फिर आर्थिक नुकसान का नहीं है, बल्कि दो देशों के कूटनीतिक रिश्ता और अंतर्राष्ट्रीय नियमों का है। इसमें छोटी से छोटी गलती भी बहुत गंभीर मानी जाती है। सरकार ने जो सजा दी है वो मिलिट्री रूल्स के हिसाब से सही है। रक्षा विशेषज्ञ JKS परिहार के मुताबिक किसी मिसाइल की कीमत 1 करोड़ से लेकर 100 करोड़ तक भी हो सकती है। इस बात पर निर्भर करती है कि कौन सी मिसाइल कितनी दूरी तक मार करने वाली है, उसमें कितना वजन उठा सकने की क्षमता है। ऐसे किसी भी मिसाइल की रियल कीमत सरकार कभी भी पब्लिक डोमेन पर नहीं डालती है। मुझे लगता है कि सरकार ने ये टोटल नुकसान 24 करोड़ का बताया है। आई होप आपको ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर के बारे में समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरी तरफ से जय हिंद।